हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर एसी टेक चैनल। आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोगों के अगर आईफोन के अंदर भी ये वाला मसला आ रहा है कि जो रिंगिंग बेल है वो स्लो हो रही जा रही है, तो उसको आप लोग कैसे फिक्स कर सकते हो। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को अपने आईफोन की सेटिंग्स के अंदर सेटिंग के आइकन के ऊपर आपको टैप करना है, जो कि आपके आईफोन की होम स्क्रीन के ऊपर आपको मिल जाएगा। देन आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आपके पास साउंड एंड हैप्टिक्स क्या आएगा ऑप्शन, रिंगर एंड अलर्ट्स को आपको फुल कर देना है एंड हेडफोन सेफ्टी के अंदर आना है और यहाँ पे आके आप लोगों को रिड्यूस लाउड नॉइज़ को ऑन करके आप लोगों को 85 डेसिबल्स के ऊपर आपको सेट कर देना है। देन आपको यहाँ से बैक करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, जनरल का ऑप्शन शो आपके सामने होगा। इसके आगे आप लोगों के पास सेटिंग का आइकन होगा, सिंपल आपको इसके ऊपर टैप करना है। सेकंड ऑप्शन आप लोगों के पास सॉफ्टवेयर अपडेट का होगा, सिंपल आप लोगों को इसके ऊपर टैप कर देना है। इसके ऊपर टैप करने के बाद अपने आईफोन के सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेना है। देन आपको बैक करना है, स्क्रॉल डाउन करना है। सेकंड लास्ट आपके सामने ऑप्शन होगा ट्रांसफ़र और रीसेट आईफोन का, सिंपल आपको इसके ऊपर टैप करना है। लास्ट ऑप्शन आपके पास होगा इरेज ऑल कंटेंट एंड सेटिंग का, इसके ऊपर आपको टैप करना है और अपने आईफोन को एक दफ़ा आपको इरेज कर देना है और आप लोगों की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। प्लीज़ डू सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल फॉर मोर वीडियोज़। थैंक यू।